Come with me as a die-hard cricket fan lives his dream. Hi, I'm Chirag and today I'm heading to the Zayed Sports Stadium to watch the IPL team Punjab Kings train. यार मेरे लिए ना पहली बार ऐसा था कि मैं एक इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम की फील्ड एंटर कर रहा था. एंटर करते ही सबसे पहले मैंने घास निकाली थोड़ी सी और खा ली. प्रॉपर रोहित शर्मा फील्ड्स. उनकी टीम को प्रैक्टिस करते हुए देखा. कुछ क्रिकेटर्स से मिला. निहल वधेरा, हरप्रीत ब्रार, मुशीर खान, नॉट टू फॉरगेट यूजी चाल, जिन्होंने मेरा दिन बना लिया मुझसे बात करके. और एक क्रेजी चीज हो गई जब बैट्समैन बैटिंग कर रहे थे नेट्स की तरफ. उन्होंने एक बॉल मेरी तरफ मारा. वो बॉल जो फील्ड करके मैंने उनको फेंका, जो मुझे 5 मिनट के लिए लगा कि मैं पंजाब किंग्स टीम के लिए खेलने वाला हूँ. ओहो, मजा आ गया यार. ऑनेस्टली दिस एक्सपीरियंस I can't describe in words. Entering a stadium field for the first time, watching an IPL team practice, it was a surreal feeling. And as a fan, I loved living in that moment. All the best to Punjab Kings for this season and I'm fully supporting you guys.